होप यू आर फाइन एंड डूइंग वेरी वेल। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो होगा फर्स्ट हार्ट साउंड। ठीक है, तो इसकी सीरीज है जो बेसिकली आई थिंक सो के 3 वीडियोस हो जाएंगी इसकी, लेकिन इससे ज़्यादा मैं कोशिश करूंगा कि नहीं होंगी। ठीक है, S1 पर होगी, S2 पर होगी और S3 S4 कम्बिनेशन के साथ हम तीसरी वीडियो में इसको देख लेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो फर्स्ट हार्ट साउंड है। फर्स्ट हार्ट साउंड के बारे में आप सबको पता होगा कि व्हाट इज S1। बेसिकली जो बेसिक सी लाइन है वो ये है कि S1 साउंड हमें कब सुनने को मिलता है। S1 साउंड हमें एट्रियोवेंट्रिकल वेव्स के क्लोज होने पर मिलता है। दैट आर मेट्रल वेव जो कि लेफ्ट आर्ट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के दरमियान होती है। ठीक है, जब वो क्लोज होती है तब हमें S1 सुनने को मिलता है। S1 का कंपोनेंट माइट्रल M1 कंपोनेंट हमें सुनने को मिलता है। ठीक है, उसके बाद अगर हम राइट चैम्बर की बात करें तो राइट चैम्बर में राइट आर्ट्रिया और राइट वेंट्रिकल के दरमियान जो एक कनेक्शन या कह सकते हैं होल होता है, उसमें जो वेल्व होती है उसको हम ट्राइकस्पिड वेल्व कहते हैं। ठीक है, उसके बाद आ जाओ तो सिंपल सी लाइन है। बुक्स में अगर आप रिव्यू बुक्स में जाओ तो फर्स्ट हार्ट साउंड के बारे में S1 है जो कि उसके बारे में सिर्फ एक लाइन लिखी हुई है, फर्स्ट हार्ट साउंड साउंड प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग क्लियर ऑफ एवी वेव्स। जस्ट सिंपल ये लाइन लिखी हुई है, लेकिन बिहाइंड दिस लाइन देयर इज अ होल समरी, और आप ये कह सकते हो कि एक डिटेल है इसके पीछे कि व्हाट इज S1। ठीक है, तो आपने सिर्फ S1 को इस तरह से नहीं याद रख लेना कि S1 इज जस्ट अ साउंड दैट प्रोड्यूस आफ्टर क्लियर ऑफ माइट्रल वेव्स और इधर ट्राइकस्पिड वेव। ठीक है ना, दोनों एक साथ वेव्स में बंद होती हैं। ठीक है ना, लेकिन थोड़ा सा डिले होता है। ठीक है ना, तो वो डिले जो हम उसको स्प्लिटिंग कहते हैं, वो हम फर्दर इस वीडियो में देखेंगे। स्प्लिटिंग होती है, फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग भी होती है और पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग भी होती है, लेकिन वो इतनी माइनर सी होती है कि आपको सुनाई नहीं देती अच्छे से। ठीक है, लेकिन पैथोलॉजिकल काजेज में और मे बी फिजियोलॉजिकल काजेज में आपको सुनाई दे। और इसके अलावा हम इस वीडियो में अस्कल्टेशंस भी देखेंगे कि S1 कहाँ पर हमें अच्छे से सुनाई दे सकती है। तो सबसे पहले तो हम देखेंगे जेनेसिस क्या है। जेनेसिस ऑफ S1, जेनेसिस ऑफ S1 मींस के S1 की प्रोडक्शन कैसे होती है। ठीक है ना, तो जारी बात है कि ऊपर मैंने लाइन लिख दी है, वो ये है कि व्हेन वेंट्रिकुलर सिस्टोल स्टार्ट। एक और बात, S1 और S2 में मेजर डिफरेंस क्या है। S1 तब प्रोड्यूस होता है जब सिस्टोलेशन स्टार्ट होता है। आप ये कह सकते हो एट द बिगिनिंग ऑफ सिस्टोलेशन, वेंट्रिकुलर सिस्टोलेशन। ठीक है, और S2 कब स्टार्ट होता है, S2 स्टार्ट सॉरी कह रहा हूं, S2 कब प्रोड्यूस होता है एट द एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोलेशन। जब हम S2 की तरफ आएंगे तो तब उसको देखेंगे। Genesis of S1, when ventricular systole start and ventricular pressure reaches more than arteria। सारी बात है, फॉर एग्जांपल मैंने अगर वीडियो देखी हुई है पिछली कि आर्टिया की कॉन्ट्रैक्शन कैसे होती है, वेंट्रिकुलर की कॉन्ट्रैक्शन क्या होती है, डिफरेंट प्रेशर के बारे में बताया था। अभी भी मैं तकरीबन लेफ्ट चैम्बर की बात करूंगा। ठीक है ना, तो फॉर एग्जांपल ये हमारा हार्ट था। ठीक है ना, लेफ्ट चैम्बर की बात कर रहा हूँ, ये ऊपर आर्टरी है। ठीक है ना, और ये जो आप देख रहे हो ये है हमारी माइट्रल वेव। ठीक है, अब मैंने बात की थी कि यहाँ पर फॉर एग्जांपल 5 मिलीमीटर ऑफ एजी प्रेशर होता है, यहाँ पर कम है 3 मिलीमीटर ऑफ एजी, तो एरिया हमेशा ब्लड ने मूव करना है फ्रॉम हायर टू लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। तो जैसे ही ब्लड इसमें आएगा दैट इज द कॉन्ट्रैक्टिंग फेज। पहले बताया कि 80% जो है वेंट्रिकल फीलिंग है वो पैसिव फीलिंग होती है। ठीक है, और जो 20% होती है वो होती है एक्टिव फीलिंग। तो मैंने ये एक बड़ी अच्छी सी एग्जांपल दी थी वाटर टैंक को लेकर। ठीक है, चलो उसको छोड़ दो। अब जैसे ही यहाँ पर ब्लड आएगा, जारी बात है कि ये ब्लड यहाँ पर वॉल्यूम क्रिएट होगा, ये वेंट्रिकल साइज में बड़ा होगा थोड़ा सा, तो दैट मींस कि एक फोर्स टेंशन क्रिएट होगी। टेंशन क्रिएट होगी तो कॉन्ट्रैक्टिंग फेज स्टार्ट होगा। जैसे ही ये 3 से 5 मिलीमीटर एजी या 6 पर जाएगा, ये वेव्स क्लोज हो जाएंगी और जो हमें साउंड सुनने को मिलेगा दैट इज S1। ठीक है, ये सिर्फ एक छोटी सी स्टोरी है। इस पूरे स्ट्रक्चर के बिहाइंड एक बहुत बड़ी स्टोरी है और वही मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ठीक है, अब जो S1 साउंड है हम अस्कल्टेशंस भी देखेंगे। ठीक है, अस्कल्टेशंस S1 साउंड के 2 कंपोनेंट हैं। ठीक है, एक है M1 कंपोनेंट और एक है T1 कंपोनेंट। बेसिकली M1 हम माइट्रल वेव को रिप्रेजेंट करते हैं और T से हम ट्राइकस्पिड वेव को रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं हो रहा है कि M1 क्या है और T1 क्या है। तो ये बेसिकली माइट्रल वेव की कोलेयर है और ट्राइकस्पिड वेव की कोलेयर है। M1 जो है बेसिकली लाउडेस्ट विल बी एट माइट्रल एरिया। अगर मैं एक चेस्ट डायग्राम या चेस्ट का डायग्राम बना लूं, तो फॉर एग्जांपल ये हमारा स्टर्नम है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड ये हमारा फिफ्थ हो गया, और ये हमारी कह सकते हो कि हमारी क्लेविकल है। ठीक है, अब जो स्टडीज कहती हैं वो ये कहती हैं कि जो S1 साउंड है वो लाउडेस्ट होता है एट माइट्रल साइड। माइट्रल साइड कहाँ पर होती है, तो बिल्कुल अगर मैं बात करूं माइट्रल साइड कहाँ पर होती है, तो लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस और मिड क्लेविकुलर लाइन पर, ये वाला एरिया। आपने इधर अस्कल्टेट करोगे तो आपको जो है वो प्रोमिनेंट S1 साउंड देखने को या सुनने को मिलेगा। ठीक है, इसके बारे में हम फर्दर डिटेल के साथ आगे पढ़ते हैं। ठीक है, अब कोलेयर ऑफ एवी वेव्स सेट्स द वाइब्रेशन। अब
आपको तो ये पता है ना कि जब कोलेयर होता है मेट्रल वेल या ट्राइकस्पिड वेल तब वो साउंड प्रोड्यूस होता है। फॉर एग्जांपल मेरे 2 हाथ हैं, ठीक है? अगर मेरे 2 हाथ हैं, अगर मैं उनसे क्लैप करूँ तो एक साउंड प्रोड्यूस होगा। दैट मीन्स कि जब कोई चीज़ क्लोज़ होती है तभी साउंड प्रोड्यूस होगा। अब मेरे हाथ क्लैप फॉर्म में है। मैं उनको सेपरेट करूँगा तो कोई साउंड फॉर्म सुनने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर एक बात याद रखनी है कि साउंड्स ऑलवेज़ प्रोड्यूस ड्यूरिंग कोलेयर नॉट ओपनिंग। अगर ओपनिंग पर आपको साउंड सुनने को मिलेगा तो वो पैथोलॉजिकल होगा, नॉट फिजियोलॉजिकल, ठीक है? तो क्लियर ऑफ एवी वेव्स सेट्स द वाइब्रेशन। अब होता क्या है कि जब एवी वेव क्लोज हो जाती है तो उसमें ब्लड जो है वो आइसोवोल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होती है फेज। मैंने पिछली वीडियोस में करवाया था, सिस्टोलिक फेज में एक फेज होता है आइसोवोल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। इसमें मेट्रल वेव भी क्लोज होती है और ऑरोटिक वेव भी क्लोज होती है। जिससे होता है कि एक प्रेशर क्रिएट होता है। जब वो प्रेशर क्रिएट होता है तो होता क्या है कि जो ब्लड होता है वो वाइब्रेट करना शुरू हो जाता है और जो हमारा हार्ट है वो एपेक्स है, हार्ट का बीट एपेक्स है जिसको हम कहते हैं, वो बिल्कुल चेस्ट वॉल के साथ होता है, ठीक है? तो इस वजह से जब ब्लड वाइब्रेट करता है तो हमें वो जो वाइब्रेशन मिलकर जो प्रोड्यूस करती है साउंड, वो साउंड हमें S1 देखने को मिलता है या सुनने को मिलता है। ये स्टोरी नहीं है कि S1 जो है वो कोलेयर ऑफ द मिट्रल वेल या ट्राइकस्पिड वेल की कोलेयर की वजह से हमें सुनने को मिलता है। इसके बिहाइंड ये स्टोरी है कि हाँ, कोलेयर ऑफ द मिट्रल वेल की वजह से होता है, लेकिन उसके पीछे फोर्स कौन सी है? उसके पीछे फोर्स ये है कि जब ब्लड वगैरह जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल या राइट वेंट्रिकल में आ जाता है, फील हो जाता है, वो दोनों वॉल पर टेंशन क्रिएट करते हैं या वाइब्रेशंस क्रिएट करते हैं। वो जो वाइब्रेशंस हमें चेस्ट वॉल पर सुनने को मिलती हैं वो S1 साउंड होता है ड्यू टू कोलेयर ऑफ मिट्रल वेव्स और इधर ट्राइकस्पिड वेल। होप सो यू विल अंडरस्टैंड वेरी वेल। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूं कि कोलेयर ऑफ एवी वेव सेट वाइब्रेशन, तो वो वाइब्रेशन किन वजह से होती है? पहली रीजन के वेल लीफलेट की वजह से क्लोज हो जाएंगे, ठीक है? उसके बाद आ जाओ तो ब्लड वॉल्यूम, जारी बात है ब्लड वॉल्यूम जितना होगा वो उतना ही वाइब्रेट करेगा, वेंट्रिकल की वॉल पर टेंशन या प्रेशर क्रिएट करेगा। तो यहाँ पर ब्लड वॉल्यूम आ गया थर्ड रीजन। और थर्ड रीजन जो है वो है चैम्बर वॉल्स, उनमें एक टेंशन क्रिएट होगी, मसल्स कॉन्ट्रैक्शन इंक्रीज होगी, तो वो वाइब्रेशन जो है वो इंक्रीज होगी। और इन वाइब्रेशन के होते हुए जब हम चेस्ट वॉल पर अपना स्टेप रखेंगे मटरल एरिया पर या ट्राइकस्पिड एरिया पर, तो हमें जो है S1 साउंड जो है वो सुनने को मिलेगा, ठीक है? उसके बाद आ जाओ तो कंपोनेंट ऑफ S1 के कंपोनेंट मैंने ऊपर भी बता दी कि S1 के 2 कंपोनेंट है, माइट्रल कंपोनेंट एंड ट्राइकस्पिड कंपोनेंट। माइट्रल वेव स्टार्ट अर्लियर, क्यों? बिकॉज देयर इज अ हायर प्रेशर इन लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल में तकरीबन सेम प्रोसेस है, सिर्फ और सिर्फ जो डिफरेंस है वो सिर्फ और सिर्फ प्रेशर का है और कोई डिफरेंस नहीं है। हाँ, प्रेशर का डिफरेंस जरूर है। तो माइट्रल वेव स्टार्ट अर्लियर because of there is higher pressure in left ventricle than right one, so there is a slight difference between two ventricles। तो ये जो स्प्लिटिंग हमें सुनने को मिलती है ना, ये बेसिकली मिलती ही हमें इस प्रेशर की वजह से है, ठीक है? इन हेल्दी हार्ट साउंड प्रोड्यूसेस ओनली ऑन क्लेयर, जो मैंने ऊपर बात की कि जो एक हाथ है उसको मैं क्लैप करूंगा तो वो क्लेयर होगा, तो क्लेयर में हमें साउंड सुनने को मिलेगा। अब मेरे क्लोज वेव है, जब मैं उनको अपने हाथों को फॉल अपार्ट करूंगा, ठीक है, तो उसमें क्या होगा? साउंड कोई प्रोड्यूस नहीं होगा। करके देख लो, अपने हाथ लो, दूर से क्लैप करो, आवाज आएगी। दैट मीन्स कि क्लेयर और वेल साउंड प्रोड्यूस करती है। उन्हीं अपने क्लैप फॉर्म में हाथों को फॉल अपार्ट करो तो कोई साउंड नहीं सुनने को मिलेगा। तो ये पॉइंट जो है वो याद रखो कि फिजियोलॉजिकल कंडीशंस में इन नॉर्मल पर्सन, इन हेल्दी पर्सन, the sound produced only during the closure of whales, not on the opening of the whales। और अगर opening of the whales पर sound produce हो रहा है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ पैथ होगी, ठीक है? अब सेकंड हार्ट साउंड के बारे में थोड़ा सा हम कर लेते हैं, लेकिन इसके बारे में डिटेल हम नेक्स्ट करेंगे, ठीक है ना? तो सेकंड हार्ट साउंड क्या है? व्हेन aortic and pulmonary waves are closed, ठीक है? aortic and pulmonary waves are closed, ठीक है? सेकंड हार्ट साउंड जो कि S2 है। S2 जो है उसको डब कहते हैं, लब डब, ठीक है? लब जो है वो S1 है और डब जो है वो S2 है, ठीक है? इसके बारे में हम डिटेल के साथ पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर थोड़ा-सा हमें कॉम्बिनेशन या हम कह सकते हैं कि डिफरेंस हमें देखने को मिलना चाहिए, ताकि हमें एक डिफरेंस जो है S1 और S2 में वो क्लियर हो जाए। तो S2 के बारे में सब चंद एक लाइनें, लेकिन अब इसके बारे में डिटेल के साथ इसकी एक सेपरेट वीडियो होगी, उसमें हम देखेंगे, ठीक है? तो इसकी डेफिनेशन क्या है? ज़ाहिर बात है कि क्लोजर ऑफ द वेल की बात हो रही है, तो यहाँ पर जो वेल क्लोज होंगी वो aortic एंड पल्मोनरी वेव्स क्लोज होंगी, तब ये हमें S2 जो है वो सुनने को मिलेगी। इसके भी बेसिकली 2 कंपोनेंट है, ज़ाहिर बात है ऑरोटिक वेव की बात हो रही है तो A2 कंपोनेंट हो गया और पल्मोनरी वेव की बात हो रही है तो यहाँ पर P2 कंपोनेंट हो गया। डिटेल के साथ हम अगली वीडियो में देखेंगे। S1 प्रोड्यूस एट द बिगिनिंग ऑफ द सिस्टोल, ठीक है? S2 प्रोड्यूस एट द एंड ऑफ सिस्टोल। अगर मैं आपको यही पॉइंट समझाऊं कि यार ये क्या बात हुई कि S1 जो है S2 दोनों सिस्टोलेशन में होते हैं, एक पहले हो रहा है एक बाद में हो रहा है, क्यों रिलैक्सेशन में नहीं होते? नहीं भाई, नहीं है, ऐसी बात नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर अपना हाथ ड्रा करूँ, ठीक है, तो ये था हमारा, ठीक है, ये हमारा लेफ्ट चैम्बर है, ठीक है, ये लेफ्ट आर्टरिया है, ठीक है, और ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। जैसे ही लेफ्ट आर्टरिया से ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगा
और जैसे ही प्रेशर ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल राइज मोर देन द लेफ्ट आर्टरिया, तो ये जो मटरल वेव जो है ये क्लोज हो जाएगी। इधर हमें S1 सुनने को मिलेगा। ठीक है, अब होगा क्या? अब होता ये है कि जैसे अरोटा में 80 मिलीमीटर ऑफ एजी प्रेशर होता है। ठीक है, जैसे ही 80 मिलीमीटर ऑफ एजी यहाँ पर प्रेशर क्रिएट होता है, या आप कह सकते हो कि 81, तो मैंने पहले बताया कि एरिया ऑफ हायर कंसंट्रेशन टू द लोअर कंसंट्रेशन जो है, या जो मर्जी समझ लो इसको, ठीक है ना, वहां पर ब्लड मूव करेगा। जैसे ही 81 प्रेशराइज होगा, ये वेव्स ओपन हो जाएंगी। जब वेव्स ओपन हो जाएंगी तो क्या होगा कि ये जो ब्लड है ये रश करेगा अरोटा में। अप टू 120 मिलीमीटर ऑफ एजी ये प्रेशर जाता है, फिर उसके बाद फॉल डाउन शुरू हो जाता है। अब यहाँ पर जैसे ही ब्लड जा रहा है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आप कह सकते हो कि 100% ब्लड था, 100% से 80% ब्लड जब चला गया, जारी बात है जब ब्लड चला गया तो यहाँ पर वॉल्यूम, यहाँ पर जो प्रेशर है वो कम होना शुरू हो जाता है। तो जारी बात है जब 120 से फॉल डाउन होगा, इसने 180 पर दोबारा आना है, जैसे ही ये 79 पर आ जाएगा, होगा क्या कि ये जो अरोटिक वेव जो है ये क्लोज हो जाएगी। तो दैट मीन्स कि एट द एंड ऑफ सिस्टोलेशन ऑफ द वेंट्रिकल हमें सेकंड साउंड सुनने को मिलता है, दैट इज S2। होप्स ये समझ आ गई होगी कि S2 क्या है। ठीक है, उसके बाद जो फीचर्स ऑफ S1 S2, तो फीचर्स ऑफ S2 S1 के सिर्फ दो ही हैं। एक तो हमने देखना है कि यहाँ पर S1 लिख देता हूँ, यहाँ पर S2 लिख देता हूँ। S1 की जो ड्यूरेशन है वो ज्यादा होती है, ठीक है, 0.15 सेकंड होती है। ठीक है, उसके बाद ड्यूरेशन ऑफ द S2 तो ये 0.1 सेकंड होती है। दूसरा पॉइंट ये है कि S1 की जो पिच है वो लो होती है एज कंपेयर टू S2। ठीक है ना, अब ये कह सकते हो कि S1 जो है वो मैन है और S2 जो है वो एक फीमेल है। फॉर एग्जाम्पल एक बंदा जो एक फीमेल को प्रपोज करता है, सिंपल सी बात है, बिल्कुल एक ऑकवर्ड सी एग्जाम्पल तो नहीं है लेकिन दे रहा हूँ। अब एक बंदा आता है, एक फीमेल को प्रपोज करता है कि विल यू मैरी मी, तो वो डर डर के करता है, तो डेट मीन्स कि उसकी आवाज कम होती है। ठीक है, और विल यू मैरी मी, तो विल यू मैरी से मुराद के लॉन्ग ड्यूरेशन होती है। ठीक है, अब एक लड़की है जिसको उसने कहा है, तो जब वो लड़की को कहेगा, ठीक है, तो लड़की अगर एक्साइटेड हुई तब भी उसने एक ही जवाब देना है, और अगर वो उससे गुस्सा होगी तब भी उसने एक ही जवाब देना है, वो भी हाई पिच में। अगर एक्साइटेड हुई तो उसने जवाब देना है यस, ठीक है, यस शॉर्ट ड्यूरेशन। ठीक है, और अगर गुस्से में हुई, अगर उसको मतलब पसंद ना हुआ, तो उसने एक्साइटेड में या गुस्से में ऊंची आवाज में कहना नो। तो यहाँ से पता लग रहा है कि विल यू मैरी मी इज द लॉन्ग ड्यूरेशन एंड यस और नो इज द शॉर्टर ड्यूरेशन। विल यू मैरी मी उस बंदे ने आहिस्ता से कहा, दैट मीन्स कि उसकी फ्रीक्वेंसी या हार्ट जो है, फ्रीक्वेंसी कह रहा हूँ, पिच उसकी है वो कम है। और इस लड़की ने चाहे वो एक्साइटेड हो चाहे वो गुस्से में हो, ठीक है, तो उसने हाई पिच में कहना है। तो दैट इज द ओनली, आई थिंक सो कि ये ऑकवर्ड सी एग्जांपल है लेकिन इसे एक समझ आ जाएगी। उसके बाद आ जाए तो अस्कल्टेशन ऑफ द S1। तो अस्कल्टेशन ऑफ द S1 जो है वो मैंने पहले बताया कि बेस्ट हियर्ड वेयर हार्ट इज वेरी नियर टू द चेस्ट वॉल। तो वो कहाँ पर होता है? वो एपेक्स बीट पर होता है। तो एपेक्स बीट क्या है? M1 कंपोनेंट एपेक्स बीट जो ये है कि बिल्कुल चेस्ट वॉल, आपके जो हार्ट का जो ये वाला हिस्सा होता है, ये वाला, इसको हम एपेक्स बीट कहते हैं। ठीक है, apex beat is the outermost and lowermost part of the pericardium। सिंपल सी बात है, outermost and the lowermost part of the pericardium। ठीक है, M1 is best auscultate at fifth intercostal space। अगर मैं ऊपर दोबारा ले जाऊं तो ऊपर मैंने कहा था ये है। ठीक है, तो S1 जो है दो कंपोनेंट होते हैं, माइट्रल M1 कंपोनेंट प्लस T1 कंपोनेंट। ठीक है, कंपोनेंट और ट्राइकस्पिड कंपोनेंट। और जो माइट्रल कंपोनेंट है, माइट्रल कंपोनेंट वो हमें फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर डायरेक्टली इनडायरेक्टली इनटू द मिड क्लेविकुलर लाइन, वो वहां पर हमें सुनने को मिलेगा। तो अगर ये एनएलई स्टेप 2 में अगर आप मेडिसिन के सेशन में जाओ तो उन्होंने तो भाई सीधा सीधा पूछेंगे आपको कि भाई हमें चेस्ट वॉल की अस्कल्टेशन करके दिखाओ या हार्ट की अस्कल्टेशन करके दिखाओ, तो ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद आ जाओ T1 कंपोनेंट जो कि ट्राइकस्पिड कंपोनेंट है, वो कहां पर हमें सुनने को मिलता है? T1 कंपोनेंट इज बेस्ट अस्कल्टेड एट द फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट लोअर पैरास्टर्नल लेवल। ठीक है, T1 हमें कहां से सुनने को मिलता है? T1 जो है बेसिकली हमें ये फोर्थ है, फोर्थ पैरा लेफ्ट की बात हो रही है, तो दैट मींस के बिल्कुल इधर, ठीक है, लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर पर हमें यहाँ पर हमें सुनने को मिलेगा ट्राइकस्पिड कंपोनेंट ऑफ द S1। ठीक है, लेकिन ये स्प्लिटिंग इतनी कम होती है कि हमें सिर्फ एक ही साउंड सुनाई देता है और वो लब। ठीक है, और अगर एक फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग आपने सुनने को देखने को मिल या सुननी है तो उसमें होगा कि ये कि एक ये लब जो है, फॉर एग्जांपल अगर आपने T1 और M1 कंपोनेंट सुने तो ये जो है लब जो है वो लरब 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 लरब, आपको आर भी सुनने को मिलेगा, लुरब लुरब लुरब। ठीक है ना, तो अगर वैसे तो ये हमें लब ही सुनने को मिलता है लेकिन स्प्लिटिंग अगर सुननी है तो आपको इस तरह सा कुछ साउंड सुनाई देगा, लुरब लुरब लुरब। ठीक है, ठीक है, बेस्टेस्ट एरिया टू अस्कल्टेट दी S1 साउंड इज T1 कंपोनेंट ऑफ द S1। ठीक है, अब ये कहना चाह रहा हूं कि अगर आपने S1 को सुनना है प्रॉपर्ली तो वो बेस्ट एरिया कौन सा है? वो T1 कंपोनेंट है। ठीक है ना, बिकॉज इट आल्सो कंटेन्स M1 कंपोनेंट।
अब अगर आप बात सुनो एक्सपल्टेट करोगे क्या कहते हैं मटेरियल कंपोनेंट पर, जो कि फिफ्थ इंटरकोर्सल स्पेस है, यहाँ पर सिर्फ आपको M1 सुनने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये जो फोर्थ इंटरकोर्सल स्पेस है, यहाँ पर आपको दोनों कंपोनेंट सुनने को मिलेंगे। तो अगर एमसीक्यूज आ जाए कि वेयर इज द बेस्टेस्ट एरिया टू अस्कल्टेट द S1 साउंड, तो दैट इज T1। और अगर हम उसकी एनाटॉमिकल पोजीशन की बात करें तो लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर एट द फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस, ये वाला एरिया, ठीक है, नोट दिस वन। और अगर खाली ये पूछा जाए कि माइट्रल S1 कंपोनेंट का जो माइट्रल एरिया, सॉरी, जो S1 साउंड का माइट्रल कंपोनेंट है वो कहां पर एस्केलेट कर सकते हैं, तो फिर आप कह सकते हो कि फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस जस्ट एट द राइट मिड क्लेविकुलर लाइन, राइट कह रहा हूं, लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन, ठीक है। तो ये आपको अस्कल्टेशन का पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आ जाओ तो स्प्लिटिंग। स्प्लिटिंग के बारे में हमने देखना है कि व्हाट इज स्प्लिटिंग। तो स्प्लिटिंग फॉर एग्जांपल आप, मैं यहाँ पर अगर ड्रा करूं एक लाइन, तो ये एक S1 साउंड है, S1 साउंड है। अब इनके दरमियान स्प्लिटिंग होती है। स्प्लिटिंग अगर मैं डिफाइन करूं तो स्प्लिटिंग कुछ इस तरह से होती है। ये M1 कंपोनेंट हो गया और ये जो है T1 कंपोनेंट हो गया। तो इसके दरमियान जो ये गैप है इसको हम स्प्लिटिंग कहते हैं। अब यहाँ पर क्लिनिकल कोरिलेट्स हैं कुछ, ठीक है। व्हाट आर क्लिनिकल कोरिलेट्स, ठीक है ना। M1 is greater than T1, माइटरल कंपोनेंट इज लाउडर देन ट्राइकस्पेड कंपोनेंट, ठीक है ना। ऊपर बात हमने ये की कि जो माइटरल कंपोनेंट है, जो अगर आपने S1 को बेस्ट हियर करना है तो आप ट्राइकस्पेड एरिया पर हियर करोगे, क्योंकि वहां पर M1 भी आपको सुनाई देती है। तो ये रीजन है कि M1 जो है वो लाउडेस्ट होती है, इस वजह से आपको ट्राइकस्पेड एरिया में भी सुनाई देती है। लेकिन ट्राइकस्पेड जो है, ट्राइकस्पेड कंपोनेंट ऑफ S1 जो है वो इतना स्लो होता है या सॉफ्ट होता है, वो आपको M1 पे नहीं सुनाई देता। इस वजह से अगर बेस्टेस्ट हियरेशन करनी है आपने या बेस्टेस्ट अस्कल्टेट करना है तो वो आपको फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर पर अपने स्टेप को अस्कल्टेट करना है, ठीक है। तो M1 जो है, M1 is louder than T1, जो कि माइटरल और T1 है, ठीक है। इफ द लीफलेट आर वाइड अपार्ट, फॉर एग्जांपल ये मेरा हाथ है और ये एक मेरा हाथ है, लेफ्ट राइट, ठीक है। ये थोड़ा सा क्लोज है। अगर मैं यहाँ पर एग्जांपल दूं, ये A एग्जांपल है और यहाँ पर B एग्जांपल है, ये दोनों मेरे हाथ हैं, ठीक है। अगर मैं एग्जांपल दूं A की, तो A में मेरे हाथ जो है वो एक थोड़े से डिस्टेंस पर है। अगर मैं उनको क्लोज करूंगा, क्लैप करूंगा, एक सॉफ्ट सा साउंड सुनने को मिलेगा। और अगर यही हाथ में अगर पोजीशन बी की बात करूं, दूर होंगे और दूर से मैं एकदम से पास रहूंगा, तो जो क्लैप की आवाज सुनाई देगी वो लाउडर सुनाई देगी। इसी तरह से लीफलेट की भी यही कहानी है, जो कि माइटरल वेल या ट्राइकस्पेड वेल के लीफलेट है, उनकी भी यही कहानी है कि अगर लीफलेट जो है वाइड होंगे उनके लिए हमें लाउडर साउंड सुनने को मिलेगा, और अगर लीफलेट जो है वो क्लोज होंगे तो हमें जो है वो क्या कहते हैं, एक सॉफ्ट साउंड सुनने को मिलेगा। काजिज ऑफ लाउड साउंड, अब काजिज ऑफ लाउड S1 और यहाँ पर काजिज ऑफ सॉफ्ट S1। तो काजिज ऑफ लाउड S1 में सबसे पहले आ जाता है वाइड लीफलेट ओपनिंग ड्यू टू शॉर्ट PR इंटरवल। जब हम ECG करेंगे तो उसमें हम PR इंटरवल के बारे में देखेंगे। बेसिकली आर्टेरियल डिपोलराइजेशन और वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन के दरमियान का जो टाइम है उसको हम PR इंटरवल कहते हैं, ठीक है। तो पहली रीजन जो है काज ऑफ लाउड S1, तो ये है वाइड लीफलेट ओपनिंग। इसकी क्लासिकल एग्जांपल जो है वो ये है कि वोल्फ वाइट पार्किंसन सिंड्रोम। इसमें होता ये है, इसमें होता ये कि आपकी जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है, जो फिजियोलॉजिकल अगर हम बात करें तो एसए नोड से एवी नोड से जो बंडल ऑफ ब्रांचेस ब्ला ब्ला, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है वोल्फ पार्किंसन सिंड्रोम में, अगर मैं यहाँ पर एग्जांपल लिख दूं वोल्फ वाइट पार्किंसन सिंड्रोम में, इसमें होता ये है कि फॉर एग्जांपल ये आपका हार्ट है, ये आपका हार्ट है और ये लेफ्ट चैम्बर की बात कर रहा हूँ। लेफ्ट आर्टरिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के दरमियान एक एबनॉर्मल कनेक्शन क्रिएट हो जाता है, जो कि आर्टरिया से लेफ्ट वेंट्रिकल में इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस जनरेट करता है, जिसकी वजह से होता ये है कि जो आपका पीयर इंटरवल है वो वेरी लॉन्ग हो जाता है। और जैसे ही लॉन्ग होता है, फॉर एग्जांपल अगर लॉन्ग वाइड हो गया तो आपके जो S1 है वो आपको लाउड सुनाई देगा, ठीक है। और ये जो बंडल बनता है इसको हम बंडल ऑफ कैंट कहते हैं। ये बेसिकली हम मैथ में इसको फर्दर करेंगे, लेकिन ये फिजियोलॉजिकल रिलेशन है तो इस वजह से करवाना पड़ रहा है, इसको बंडल ऑफ कैंट करते हैं। इसी तरह से एक और इसी तरह से रिलेटेड जो है वो एक सिंड्रोम है, उसको हम कहते हैं लॉन्ग गेयोंग्स लिवाइन सिंड्रोम, ठीक है। लॉन्ग गेयोंग लिवाइन सिंड्रोम, ये भी हम पैथ में कर लेंगे। इसमें भी होता है कि इसमें भी एबनॉर्मल कनेक्शन बिटवीन द आर्टरिया एंड द वेंट्रिकल क्रिएट हो जाता है इंपल्सेस के लिए, एवी नोड ट्रांसमिट ही नहीं करता, ठीक है। तो होता है बिल्कुल इसी तरह। इस ऊपर जो मैंने बताया उसमें बंडल ऑफ कैंट होते हैं, इसमें जो होते हैं वो बंडल ऑफ जेम्स होते हैं। वहां पर होता ये है कि बंडल ऑफ कैंट जो है वो बेसिकली लेटरल वॉल पर जनरेट होते हैं, लेकिन जो बंडल ऑफ जेम्स है यहाँ पर एवी नोड होता है, और बंडल ऑफ जेम्स जो है वो यहाँ पर कनेक्शन बनाते हैं आर्टरिया और वेंट्रिकल के दरमियान, ठीक है।
उसके बाद इसकी ईसीजी रिप्रेजेंटेशन है वो हम बेसिकली बाद में देखेंगे, जब हम ईसीजी कर लेंगे तब हम देखेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे तो काजेज ऑफ साउंड सॉफ्ट S1 जो है वो नैरो लीफलेट, जारी बात है कि एक लीफलेट ऊपर मैंने बताया कि जब मेरे हाथ क्लोज होंगे तो क्या होगा, होगा ये कि उसकी जो साउंड है वो हमें कम सुनाई देगी, ठीक है ना। तो नैरो लीफलेट ओपनिंग ड्यू टू द लॉन्ग पीआर इंटरवल, ठीक है। यहाँ पर यहाँ पर पीआर इंटरवल, शॉर्ट पीआर इंटरवल की बात है, ठीक है ना। यहाँ पर लॉन्ग पीआर इंटरवल की बात है, ठीक है। पीआर इंटरवल शॉर्ट होगा, जारी बात है। पीआर इंटरवल जो पीआर इंटरवल है क्या, पीआर इंटरवल मींस द टाइम बिटवीन ड्यूरेशन बिटवीन द आर्टेरियल डिपोलराइजेशन एंड द वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन। पीआर इंटरवल डिक्रीज होगा तो कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा होगी, स्पीडी होगी। कॉन्ट्रैक्शन स्पीडी होगी तो दैट मींस के जो लाउड जो S1 है हमें ज्यादा सुनने को मिलेगा साउंड उसका, ठीक है ना, लाउडनेस, ठीक है। अब कॉज ऑफ द सॉफ्ट S1 तो लॉन्ग पीआर इंटरवल है। अब एक पीआर इंटरवल में गैप आ गया तो दैट मींस आपके जो लीफलेट है वो फॉल अपार्ट हो गए हैं, तो हमें यहाँ पर जो लीव्स हैं वो सॉरी नजदीक हो गए हैं, जिसकी वजह से आपको जो है वो साउंड सॉफ्ट सुनने को मिलेगा। इसकी क्लासिकल एग्जांपल जो है वो है फर्स्ट डिग्री, हार्ट ब्लॉक, ठीक है। उसके बाद आ जाओ तो ब्रेडिकार्डिया, जारी बात है। ब्रेडिकार्डिया में होता क्या है कि वेंट्रिकल जो है वो उनकी कॉन्ट्रैक्शन स्लो हो जाती है, जिसकी वजह से आपको जो है वो हार्ट साउंड जो है वो S1 जो है वो सॉफ्ट सुनने को मिलता है। हाइपो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्टिलिटी, जारी बात है। ब्रेडिकार्डिया की का भी वही मीनिंग है कि हाइपो अंडर हो जाती है, इसकी जो इंपल्सिव कॉन्ट्रैक्शन है वो अंडर द सिस्टम हो जाती है, जिसकी वजह से आपको ये सॉफ्ट साउंड सुनने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद आ जाओ तो नेगेटिव आइनोट्रोपिक ड्रग्स होगी, ठीक है। उसके बाद हार्ट फेलियर। तो उसके बाद हम अगर काजेज ऑफ द लाउड S1 की बात करें तो इसमें फर्दर काजेज हैं। यहाँ पर ब्रेडिकार्डिया की बात की शॉर्ट में तो यहाँ पर टेकिकार्डिया आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर हाइपर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्टिलिटी आ जाएगा, जैसे ऊपर हमने देखा कि वॉल्ट पार्किंसन सिंड्रोम में भी वेंट्रिकल जो है वो हाई कॉन्ट्रैक्ट करता है, और लॉन्ग लेवाइन सिंड्रोम में भी वो जो है वो वेंट्रिकल आपका जो है वो ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट करता है। उसके बाद आ जाए तो हाई वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्टिलिटी किस वजह से हो जाती है, तो एक्सरसाइज करें तो आपको पता है कि हमारा जो हार्ट है वो ज़्यादा बीट करना स्टार्ट कर देता है। उसके बाद फीवर जो है, ठीक है। और एक पॉजिटिव आइनोट्रोपिक ड्रग डिजिटैलिस जो है वो भी जब हम फार्मा करेंगे तो इंशाल्लाह इसके बारे में जरूर पढ़ेंगे, जो पॉजिटिव आइनोट्रोपिक ड्रग्स हैं, ठीक है। आइनोट्रोपिक ट्रोपिक का मतलब ये है कि कॉन्ट्रैक्टिलिटी को इंक्रीज करना, ठीक है ना। तो उसके बाद है एंग्जाइटी। एंग्जाइटी भी जब आप फियर हो तो आपको पता है कि आपका पैरासिम्पैथिक सिंपैथिक सिस्टम जो है वो इनएक्टिवेट होता है, जिसकी वजह से आपका जो हार्ट रेट है, पैरासिम्पैथिक सिस्टम जो है एक्टिव होता है, जिसकी वजह से जो आपका हार्ट रेट है वो शूट होता है। तो एंग्जाइटी सैडनेस वगैरह में या फियर वगैरह में आपको ये देखने को मिलेगा। उसके बाद आ जाए तो वेलवुलर पैथोलॉजीज है कुछ। तो व्हाट आर वेलवुलर पैथोलॉजीज, किन वेलवुलर पैथोलॉजीज में हमें S1 साउंड हार्ड सुनने को मिलेगा और किन में हमें सॉफ्ट सुनने को मिलेगा। तो अगर मैं बात करूं एट इनिशियल स्टेज पे होता क्या है कि वेलवुलर पैथोलॉजीज में स्टीनोसिस की बात करो तो स्टीनोसिस और रिजेक्टेड में सिर्फ इतना सा याद रख लो, अगर आप कंफ्यूज होते हो दोनों को बोलने में, तो रिजेक्टेड जो है वो आर से स्टार्ट होता है, तो आर से आप रिवर्स याद रख लो। रिजेक्टेशन का मतलब ये है कि बैक फ्लो ऑफ द ब्लड, ठीक है ना। और स्टीनोसिस का मतलब ये है कि स्ट्रेट, एस से आप स्ट्रेट कर लो, ठीक है। तो स्टीनोसिस का मतलब ये है कि फॉरवर्ड फ्लो होता है, ठीक है। होता क्या है कि इन एट इनिशियल स्टेज ऑफ द वेलवुलर पैथोलॉजी स्टीनोसिस की बात कर लेते हैं। द S1 साउंड इज लाउडर बट बिकम सॉफ्ट ऑन क्रोनिक काजेस, ठीक है। ये हम फर्दर जब टैप में करेंगे तब हम देखेंगे क्यों ऐसा होता है। मीटर वेव स्टीनोसिस विद मोबाइल लीफलेट S1 साउंड जो है वो लाउडर कब सुनाई देता है, तब जब मेटरल वेव जो है वो मोबाइल लीफलेट के साथ हो, ठीक है। मोबाइल लीफलेट से वही बात की कि जब आप अपने हाथ जो है वो फाड़ पाड़ करोगे तो जैसे ही क्लोज लाओगे वो फ्री मोबाइल है, ठीक है। तो वो जो है वो एक लाउड साउंड क्रिएट करेंगे। इसके बाद सॉफ्ट साउंड कब होता है, मिट्रल वेव्स विद फिक्स्ड लीफलेट। स्टीनोसिस में होता है कि जब क्रोनिक डिजीज में होता है ये है कि आपके जो कैल्सिफिकेशन ज्यादा हो जाती है तो वो स्टिफ हो जाते हैं। तो जारी बात है एक जो मीटर वेव मोबाइल है इनिशियल स्टेज है स्टीनोसिस की, वो अभी आपके मोबाइल फेज है, अभी आपकी जो लीफलेट है वो डैमेज नहीं हो जाता, तो वो लाउड साउंड प्रोड्यूस करेंगे। इसके बाद क्रोनिक डिजीज में होता है ये है, क्रोनिक डिजीज में कैल्सिफिकेशन ज्यादा हो जाती है, वो स्टिफ हो जाते हैं, तो वो जब बंद होना स्टार्ट होते हैं तो वो बहुत मुश्किल से बंद होते हैं, और अगर होते भी हैं तो वो बहुत पोलाइट सा सॉफ्ट सा साउंड आपको सुनने को मिलता है। तो ये पैथोलॉजिकल कंडीशंस हैं। अगर आपके पास कोई पेशेंट आ जाए क्या कहते हैं माइटरल स्टीनोसिस का, तो सारी बात है अगर आपको सॉफ्ट साउंड सुनने को मिले तो आपने वही जज कर लेना है कि इट इज ही और शी इज अ पेशेंट ऑफ क्रोनिक माइटरल स्टीनोसिस, ठीक है। उसके बाद ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस के भी यही कुछ पॉइंट्स हैं। ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस में भी ये हमें देखने को मिलता है, अगर ट्राइकस्पिड वेव मोबाइल है तो हमें लाउड साउंड सुनने को मिलेगा, और अगर क्या कहते हैं क्रॉनिक है और ये कह रहा हूँ फिक्स्ड है तो हमें जो है वो क्या कहते हैं सॉफ्ट साउंड सुनने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद कुछ फिजियोलॉजिकल कंडीशंस हैं, थिन पीपल्स, उनमें हमें लाउड साउंड सुनने को मिलेगा, ठीक है। और आर्टियल सेप्टल डिफेक्ट में जो है हमें S1 जो है वो लाउड सुनने को मिलेगा। उसके बाद अगर इधर आ जाओ सॉफ्ट में तो सारी बात है यहाँ पर माइट्रल रिजर्टेड की बात हो रही है, तो माइट्रल रिजर्टेड भी हमें
साउथ साउंड देगा, ठीक है। क्यों साउथ साउंड देगा? जाहिर बात है माइटर रिजेक्टेड का मतलब क्या था कि वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो रिवर्स जाएगा आर्टरिया में। तो जाहिर बात है जब रिवर्स जाएगा तो वो वेल्स तो क्लोज होंगी नहीं, जब वेल भी नहीं क्लोज होंगी तो क्या होगा कि हमें साउथ साउंड सुनने को मिलेगा। ट्राइकस्पिड रिजेक्टेड की भी यही बात होती है, ट्राइकस्पिड रिजेक्टेड में भी आपको यही कुछ सुनने को मिलेगा। ऑरोटिक रिजेक्टेशन में भी आपको यही सुनने को मिलेगा। उसके बाद पेरिकार्डियल इफ्यूजन, अगर आपके हार्ट के इर्द गिर्द इफ्यूजन हो जाए तो जाहिर बात है एक वाटर की लेयर या फ्लूइड की लेयर क्रिएट हो जाएगी, तो आपको डल या ये कह सकते हैं बिल्कुल हल्का सा साउंड सुनाई देगा। तो पेरिकार्डियल इफ्यूजन में भी आपको ये सुनने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद एम्फीसीमा में भी होता है। और न्यूमोथोरैक्स, जाहिर बात है कि आपका हार्ट जो है वो एक थोरेसिक कैविटी में एनक्लोज है, तो अगर न्यूमोथोरैक्स हो जाए तो जाहिर बात है कि एयर बॉर्डर क्रिएट हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको जो साउंड है या बैरियर क्रिएट हो जाएगा, जिसकी वजह से जो आपका एस वन साउंड है वो भी आपको सोर्स सुनाई देगा, ठीक है। उसके बाद ओबीज पीपल में, मोटे ताजे जो बंदे होते हैं ना, उनमें ये जो है एस वन साउंड जो है वो सॉफ्ट सुनाई देता है, ठीक है। उसके बाद ये वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, अभी इसके बारे में काफ़ी पॉइंट्स भी पड़े हुए हैं, तो होप्स हो कि मैं इसको कंप्लीट कर दूं। एस वन साउंड, इट्स नॉट अ सिंपल वन टास्क। आपको ये बात याद नहीं रखनी कि इट जस्ट बिलोंग्स टू कोलोयर ऑफ माइट्रल और ट्राइकस्पिड वेल, आपको सब कुछ पता होना चाहिए इसके बारे में, ठीक है। उसके बाद आ जाओ वेरिएबिलिटी ऑफ द एस वन इंटेंसिटी। हमेशा बात याद रखनी है कि जो इंटेंसिटी है वो डिपेंड मैटर करती है एस वन की, ठीक है। और स्प्लिटिंग जो है वो वो मैटर करती है एस टू साउंड की, क्योंकि हम यहाँ पर एस वन की बात करें तो एस वन की ही बात करेंगे इंटेंसिटी की। व्हेन लीफलेट और वाइड अपार्ट, वही इंटेंसिटी की बात हो रही है, लाउड और सॉफ्ट की बात होगी। जब लीफलेट दूर होते हैं तो क्लैपिंग साउंड जो है वो ज्यादा सुनाई देता है, जब लीफलेट पास होते हैं तो हमें ज्यादा जो साउंड है वो शॉर्ट सुनाई देता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम क्लिनिकल रिप्रेजेंटेशन की बात करें तो एक डिजीज है वेंट्रिकल प्रीमेच्योर बीट, वेंट्रिकल प्रीमेच्योर बीट, जिसको हम वी पी बी भी कहते हैं। इसमें होता है ये कि एक्टिव एक्टोपिक एक्शन पोटेंशियल होता है। एक्टोपिक एक्शन पोटेंशियल से मुराद कि आपका एवी नोड और एसओ नोड से बढ़कर इन दो चीजों से हटकर आपका आर्टरिया या वेंट्रिकल एक एक्टोपिक पेसमेकर बनाता है, जिसकी वजह से आपकी कॉन्ट्रैक्शन जो है वो ज्यादा होती है, ठीक है। उसके बाद आ जाओ थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक में। थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक में आपको एस वन साउंड जो है वो लाउड सुनने को मिलता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें होता है ये कि एवी नोड जो है वो डू नॉट कंडक्ट करंट टू द वेंट्रिकल्स, सो वेंट्रिकल स्टार्ट प्रोड्यूसिंग इट्स ओन। सारी बात है, अगर एवी नोड ब्लॉक हो जाएगा तो वेंट्रिकल जो है वो अपना खुद का पेसमेकर बना लेंगे, क्योंकि उनको कॉन्ट्रैक्ट तो होना ही है, ठीक है। जब वो खुद का पेसमेकर बना लेंगे तो वो जो सिंक्रोनाइजेशन बिटवीन द आर्टरिया एंड वेंट्रिकल होगी वो नहीं होगी। तो जब वो नहीं होगी तो दैट मीन्स कि आर्टरिया अपनी रिदम के साथ काम कर रहा है और वेंट्रिकल अपनी रिदम के साथ काम कर रहा है, तो इसको हम कह सकते हैं कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन आर नॉट सिंक्रोनाइजेशन। आप इसको कह सकते हो रेगुलर इरेगुलर बीट हमें देखने को मिलेगी। तो एस वन साउंड जो हमें लाउडेस्ट थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक में भी सुनाई देगा, ठीक है। उसके बाद आ रहे हो तो वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया, टैकीकार्डिया की बात हो रही होगी है, तो टैकीकार्डिया की डेफिनेशन क्या है बेसिकली? डेफिनेशन ये नहीं है टैकीकार्डिया की कि पूरा हार्ट ही आपका टैकीकार्डिक स्टेट में, नहीं। वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया बीट्स प्रोड्यूस 100 बीपीएम लार्जर देन 100 बीपीएम बाय एक्टोपिक पेसमेकर, ठीक है। टैकीकार्डिया की डेफिनेशन क्या है? वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया की वो ये है कि बीट्स प्रोड्यूस लार्जर देन 100 बीपीएम बाय एक्टोपिक पेसमेकर, नॉट बाय एवी नोड और एसए नोड। एवी नोड की बात करें तो उसके अंदर रेजिस्टेंस होती है जिसकी वजह से वो एक लिमिट में रहकर काम करता है, ठीक है। वो ब्लॉक तो हो सकता है लेकिन इतनी स्पीड से वो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन नहीं कर पाता। तो दैट मीन्स कि जब कभी भी वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया का वर्ड आ जाए तो आपने उसकी काज ये बतानी है कि एक्टोपिक पेसमेकर की वजह से वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया हुआ है। ये हार्ट के जो पेशेंट्स होते हैं, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन के पेशेंट होते हैं, जब इन्फार्क्शन हो जाता है, हार्ट अटैक हो जाता है, उसके बाद भी ये जो वेंट्रिकल इस्कीमिक टिश्यूज होते हैं उनको एक इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस चाहिए होती हैं। जब वो एवी नोड्स नहीं देता, उनको प्रोवाइड नहीं करता, तो वो अपना ए पेसमेकर बना लेते हैं, उसको हम एक्टोपिक पेसमेकर कहते हैं। वो फिर आपको वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया काज करता है और दैट विल लीड टू द डेथ ऑफ द पेशेंट, ठीक है। ये हम फर्दर जब हम बात करेंगे मायोकार्डियल इन्फार्क्शन तो उसमें हम देखेंगे कि बंदे की डेथ होती है अबाउट 90%, इन 90% केसेज जो है वो डेथ ही आपकी वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया की वजह से होती है, ठीक है। उसके बाद आ जाए तो आर्टियल फिब्रिलेशन। आर्टियल फिब्रिलेशन क्या होता है? आर्टियल फिब्रिलेशन में यह होता है कि आपका जो एसए नोड है, बिसाइड एसए नोड देयर आर मल्टीपल फोकाई ऑफ द इलेक्ट्रिकल काउंट। फॉर एग्जांपल ये मैं हार्ट बना लेता हूँ, आर्टरिया बना लेता हूँ, जहाँ आपका एसए नोड है, ठीक है। एसए नोड को छोड़कर आपके मल्टीपल फोकाई होते हैं, वो सारे के सारे क्या करते हैं? वो सारे के सारे करते हैं ये हैं कि एक इम्पल्स क्रिएट करते हैं, ठीक है, टुगेदर, ठीक है। आप ये कह सकते हो 1 + 1 + 1 + 1 प्लस, तो ये 3 हो गया, तो ये टुगेदर एक स्ट्रॉन्ग फोर्स क्रिएट करते हैं। आर्टियल फिब्रिलेशन में होता ही है कि जारी बात है, अब इन जो फोर्स है इन्होंने जाना होता है डाउनवर्ड टू द वर्टिकल्स, लेकिन यहाँ पर एवी नोड है। पहले भी बताया कि एवी नोड जो है वो हायर
इम्पल्सेस से रेजिस्टेंस होता है। तो ये जो इम्पल्सिस है ये सिर्फ और सिर्फ आर्टरिया तक महदूद रहती हैं, जिसकी वजह से आर्टरियल फिब्रिलेशन होती है। ठीक है, तो आर्टरियल फिब्रिलेशन में भी आपको जो S1 साउंड जो है वो सुनने को मिलता है। अब स्प्लिटिंग ऑफ द, जो हमारा टॉपिक है उसमें अब रह गया है स्प्लिटिंग ऑफ S1। तो ये फिजियोलॉजिकल भी करेंगे और पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग भी करेंगे। तो फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग में क्या होता है कि माइट्रल वेव क्लोज अर्लियर देन ट्राइकस्पिड वेव। ठीक है, जो बात याद रखनी है तो ये रखनी है कि माइट्रल वेव क्लोज अर्लियर देन ट्राइकस्पिड वेव। ठीक है, और ये स्प्लिटिंग इतनी स्मॉल होती है कि सुनने को नहीं मिलती। ठीक है ना, इट कैन नॉट बी डिटेक्ट इजीली ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, देयर इज अ डिलेड T1। ठीक है, ट्राइकस्पिड वेव जो पता है हमें राइट चैम्बर के राइट चैम्बर में होता है ट्राइकस्पिड वेव, राइट वेंट्रिकल और राइट आर्टरिया के दरमियान जो वेव होता है उसको हम ट्राइकस्पिड वेव कहते हैं। तो उसको T1 कंपोनेंट ऑफ द S1 कहते हैं। स्टडीज कहती हैं कि T1 कंपोनेंट जो है वो डिलेड होता है। क्यों डिलेड होता है? ड्यूरिंग द इंस्पायरेशन। वाई? जब आप इंस्पायर करते हो ना, होता ये है कि आपका जो वेनस रिटर्न है थ्रू द सर्कुलेशन, चाहे वो लोअर सर्कुलेशन है चाहे वो अपर सर्कुलेशन है, वो इंक्रीज हो जाती है। वेनस रिटर्न इंक्रीज हो जाता है। जब वेनस रिटर्न इंक्रीज होगा तो डेट मींस कि आपके राइट आर्टरी राइट वेंट्रिकल में जो है वो ब्लड ज्यादा है एज कम्पेयर टू द लेफ्ट वेंट्रिकल ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। तो उस ब्लड को पंप करने में ज्यादा टाइम लगेगा। जारी बात है, वॉल्यूम को जितना टाइम मिलेगा वो वेव तो तब तक ओपन रहेगी ना। दैट्स व्हाई ट्राइकस्पिड कंपोनेंट जो है वो डिले के साथ क्लोज होता है एज कम्पेयर टू द माइट्रल कंपोनेंट। ठीक है, ड्यूरिंग एक्सपायरेशन वेनस रिटर्न जारी बात लो होता है, जिसकी वजह से ड्यूरिंग एक्सपायरेशन जो आपका लेफ्ट वेंट्रिकल में जो ब्लड है वो आपका ज्यादा होता है। तो जो एक्सपायरेशन के दौरान जो है स्प्लिटिंग है वो हमें जो माइट्रल कंपोनेंट है वो पहले देखने को मिलता है और T1 कंपोनेंट जो है वो बाद में देखने को मिलता है। तो T1 इज क्लोज, सॉरी, एक्सपायरेशन में जो T1 कंपोनेंट है वो अर्ली क्लोज हो जाता है क्योंकि वेनस रिटर्न कम हो जाता है। ठीक है, और जो क्या कहते हैं S1 माइट्रल कंपोनेंट है वो डिले हो जाता है। ठीक है, सिंपल सी वर्डिंग में मैं बात करूं, इंस्पायरेशन, ताकि कंफ्यूज ना हो सको, यहाँ पर एक्सपायरेशन की बात कर रहा हूँ। तो एक्सपायरेशन में होता ये है कि T1 कंपोनेंट डिले होता है। ठीक है, तो एक्सपायरेशन में ये अर्ली हो जाएगा। M1 कंपोनेंट जो है वो अर्ली होता है और यहाँ पर M1 कंपोनेंट जो है वो डिले होता है। सिंपल। ठीक है, उसके बाद पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग ऑफ द S1। ठीक है, पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग ऑफ द M1। तो इसमें दो काजेज हैं, M1 अर्लियर, जारी बात है। पैथोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल में क्या आता है? इंस्पायरेशन में। इंस्पायरेशन में क्या हुआ था कि M1 कंपोनेंट जो है वो अर्लियर होता है। ठीक है ना, और T1 कंपोनेंट जो वो डिले होता है। और अगर एक्सपायरेशन की बात करें तो T अर्ली हो जाता होता है और माइट्रल जो है वो डिले होता है। ठीक है, अब अगर हम बात करें कि पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग ऑफ द S2 क्या है, नॉर्मल की बात कर ली हमने, पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग ऑफ S1। ठीक है, तो ये ड्यू टू माइट्रल वेव, अर्ली माइट्रल वेव क्लोजिंग की वजह से भी होता है और ड्यू टू T1 डिलेड ट्राइकस्पिड वेव की वजह से भी होता है। अब इनकी काजेज क्या है? अगर हम काजेज देखें M1 अर्लियर की, तो M1 अर्लियर की बात ये है, पहली रीजन ये है कि लेफ्ट वेंट्रिकल प्री एक्साइटेशन सिंड्रोम। जारी बात है, M1 जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट आर्टरी के दरमियान है, तो लेफ्ट वेंट्रिकल की बात होगी। तो यहाँ पर एक डिजीज है उसको हम कहते हैं लेफ्ट वेंट्रिकल प्री एक्साइटेशन सिंड्रोम, जैसे कि वोल पार्किंसन सिंड्रोम की हमने बात की। ठीक है, उस तरह का सिंड्रोम है। ठीक है, और लॉन्ग लिवाइन सिंड्रोम, ये दो जो सिंड्रोम है इनमें प्री एक्साइटेशन ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल होती है। ठीक है, उसके बाद T1 डिलेड। अब T1 डिलेड क्यों होता है? ये स्प्लिटिंग हमें सुनने को क्यों मिलती है? T1 डिले में होता ही है कि डिले मतलब कि आपका जो राइट वेंट्रिकल है वो प्रॉपर काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से वो ब्लड पुश नहीं कर पा रहा पल्मोनरी ट्रंक वगैरह में। ठीक है, या पल्मोनरी आर्टरी वगैरह में। ठीक है, T1 डिले होता है लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक की वजह से। ठीक है, लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक की वजह से। सारी बात है, जब लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो जाएगा तो होगा क्या कि सबसे पहले जो है लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा। ठीक है, लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, दैट मींस कि M1 क्लोज हो गया। ठीक है, जब राइट बंडल ब्रांच होगा तो लेफ्ट वेंट्रिकल अपना काम करके दो बाकी इंपल्सेस बचेंगे वो राइट वेंट्रिकल को देगा, फिर जाकर ये जो है वो आपकी जो ट्राइकस्पिड वेव है वो क्लोज होगी। दिस इज कॉल्ड T1 डिले। ठीक है, तो राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में हमें T1 डिले देखने को मिलता है। उसके बाद ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस में भी हमें देखने को मिलता है। ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस की अगर क्रॉनिक फॉर्म हो उसमें हमें देखने को मिलता है, या आप कह सकते हो अर्ली फॉर्म भी हो सकती है। और एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में भी हमें सुनने को मिलता है। ठीक है, उसके बाद आता है तो सूडो स्प्लिटिंग ऑफ द S1 क्या होती है? ठीक है, सूडो से आपको मुराद फॉल्स स्प्लिटिंग, सूडो स्प्लिटिंग ऑफ S1। ठीक है, तो सूडो स्प्लिटिंग से मुराद क्या? फॉल्स स्प्लिटिंग। ठीक है, आर्टरियल फिलिंग द हाइपोट्रोफाइड वेंट्रिकल, ये हमें कब सुनने को मिलता है? जब एक आर्टरियल फिलिंग हो रही है एक हाइपरट्रोफाइड वेंट्रिकल। एग्जांपल ले सकते हो कि लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी। ठीक है,
ज़ाहिर बात है कि लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी होगी तो आर्टरिया को फोर्स लगेगी अपना जो ब्लड है वो पुश करने में। तो फोर्सफुली लेफ्ट आर्टरिया फीलिंग द हाइपरट्रोफाइड वेंट्रिकल फोर्सफुली प्रोड्यूसिंग साउंड कॉल्ड एस4 साउंड। S4 और S3 के बारे में हम फर्दर करेंगे डिटेल के साथ, लेकिन यहाँ पर एक सिर्फ कॉम्बो सा दे रहा हूँ, एक थोड़ा सा बता रहा हूँ कि S4 जो है वो क्या होता है। ये बेसिकली पैथोलॉजिकल साउंड है, नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फॉर्म में आपको सुनने को नहीं मिलता। अब होता क्या है कि S4 जो है वो अर्ली सुनाई देता है S1 से, जिस वजह से हम ये स्प्लिटिंग तो नहीं होती, लेकिन ये सूडो स्प्लिटिंग सारी बात है, ठीक है, सूडो स्प्लिटिंग। तो ये जब S4 और S1 को हम कंबाइन करेंगे तो ये हमें ऐसा लगता है कि माइट्रल वेव और ट्राइकस्पिड वेव दो कंपोनेंट है। तो हमें जो है लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी या राइट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी में जो है वो सूडो स्प्लिटिंग ऑफ द S1 सुनने को मिलेगी। S4 just before S1 so that it is regarded as pseudo splitting of the S1। ठीक है, अब जो इस सूडो स्प्लिटिंग बेस्ट हियर कहां पर होती है? एट माइट्रल एरिया पे, ठीक है ना। यहाँ पर अगर मैं लिख दूं सूडो स्प्लिटिंग, जारी बात है यहाँ पर लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी की बात हो रही है, तो लेफ्ट वेंट्रिकल में तो भाई माइट्रल वेव होती है, नॉट ट्राइकस्पिड वेव। तो सूडो स्प्लिटिंग जो है वो हमें, अगर लेफ्ट वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी की बात हो रही है तो हमें M1 पर सुनाई देगी, और अगर राइट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी की बात हो रही है तो हमें यही सूडो स्प्लिटिंग T1 एरिया पर सुनाई देगी, ठीक है। और अगर ट्रू स्प्लिटिंग फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग आपने सुनने को सुननी है तो वो आपको सिर्फ और सिर्फ T1 कंपोनेंट पर सुनाई देगी, फिजियोलॉजिकल ट्रू स्प्लिटिंग, ठीक है। तो ये था छोटा सा लेक्चर, ये आप कह सकते हो छोटी वीडियो नहीं है, अबाउट 45 मिनट्स की ये वीडियो है, ठीक है, लेकिन इसको मैं 1.25 पर कर दूंगा ताकि आपके थोड़े से मिनट्स में वो कम हो जाए, यही कोई ये 35 की वीडियो हो जाएगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक और पॉइंट है, वो ये है कि समटाइम पल्मोनरी वेव्स और अरोटिक वेव्स आर डाइजीज, देयर इज साउंड ऑन ओपनिंग ऑफ दीज वेव्स कॉल्ड अर्ली सिस्टोलिक क्लिक। जब ओपनिंग ऑफ द जब पहले बताया कि जो साउंड है वो आपको सिर्फ और सिर्फ क्लोजिंग ऑफ द वेव्स में सुनाई देगा, लेकिन अगर ओपनिंग पर सुनाई देगा तो उनको हम क्लिक्स कहते हैं, ठीक है। तो अर्ली सिस्टोलिक क्लिक्स हमें सुनने को मिलेंगे, ठीक है, हियर्ड आफ्टर S1 के बाद हमें ये सुनने को मिलेगा, ठीक है। बेस्ट हियर्ड एट पल्मोनरी और अरोटिक एरियाज। जब हम नेक्स्ट वीडियो में S2 के बारे में देखेंगे तो फिर हम वो करेंगे फर्दर। होप सो यू विल अंडरस्टैंड वेरी वेल। मुझे दीजिए इजाजत।